हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल ऑनलाइन गवर्नमेंट जॉब में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाला हूं यहाँ पे जो एलडीसी भर्ती है उसकी टाइपिंग के बारे में हम यहाँ पे इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो कब से स्टार्ट होगा, इसके बारे में हम यहाँ पे डिटेल से चर्चा करेंगे। इसके बारे में क्या न्यूज़ यहाँ पे जो हमको न्यूज़ मिल रही है उसके बारे में हम डिटेल से इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों, आपने हमारा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए। दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ जो यहाँ पे जो न्यूज़ यहाँ पे प्रकाशित हुई है वो न्यूज़ यहाँ पे ट्विटर अकाउंट के माध्यम से आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। जो जी राजस्थान न्यूज़ की यहाँ पे ये खबर है। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे जी राजस्थान न्यूज़ की ये न्यूज़ है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि एलडीसी भर्ती में कितने पेज। यहाँ पे एलडीसी भर्ती है जिसकी यहाँ पे टाइपिंग हो जानी चाहिए थी, लेकिन वह बहुत दिनों से यहाँ पे अटकी हुई है। उसकी जो टाइपिंग की जो यहाँ पे ना तो कोई डेट आई है, ना ही कोई यहाँ पे सूचना में मिल रही थी, लेकिन आज यहाँ पे ये ट्विटर अकाउंट के माध्यम से हमें यहाँ पे न्यूज़ मिल रही है। यहाँ पे आप देख सकते हो, पेज दर पेज और कदम कर कदम उलझते सुलझते हुए एलडीसी पदों की भर्ती अब आखिरी पड़ाव में है। तो यहाँ पे दोस्तों, ये आपको यहाँ पे सुनकर अच्छा लगेगा, क्योंकि यहाँ पे ये जो आज न्यूज़ प्रकाशित किया गया था इसमें यहाँ पे लिखा हुआ है कि एलडीसी पदों की जो भर्ती है अब जो यहाँ पे आखिरी पड़ाव में आ गई है। ईडब्ल्यूएस एवं एमबीसी पर सरकारी स्तर पर अंतिम निर्णय हो चुका है। उम्मीद है की जा रही है कि इस महीने के अंत तक टाइपिंग की गाइडलाइन जारी हो और चयनित बेरोजगारों के दिन बहुरे। यानी कि यहाँ पे दोस्तों हम बात करें तो जो यहाँ पे एडब्ल्यूएस जो यहाँ पे सवर्ण आरक्षण मिला था और एमबीसी जो गुर्जर आरक्षण के साथ में जो यहाँ पे 5 जाते हो जो आरक्षण दिया गया था उसके ऊपर यहाँ पे ये जो यहाँ पे सारी प्रक्रिया चल रही थी, तो जो यहाँ पे अब अंतिम निर्णय उसके ऊपर हो चुका है। तो यहाँ पे अब उम्मीद यही की जा रही है कि इस महीने के अंत तक आपकी जो टाइपिंग की गाइडलाइन है वह जारी कर दी जाएगी। टाइपिंग की जो गाइडलाइन है उसमें यहाँ पे आपको बताया जाएगा कि क्या क्या यहाँ पे आपको टाइपिंग में कितने नंबर वगैरह सब कुछ यहाँ पे सारी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। जैसे ही यहाँ पे कोई नोटिस यहाँ पे टाइपिंग की गाइडलाइन यहाँ पे जारी की जाएंगी तो वो भी हम आपको बताएंगे। और हमने एक वीडियो पहले भी डाला है टाइपिंग आपको किस प्रकार से करनी है, कितने नंबर आपको मिलने वाले हैं जो यहाँ पे, तो वो वीडियो भी आप देख सकते हो। मैं उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा। और दोस्तों, आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।